أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما يهود کا مسئلہ چل رہا ہے یہود و نصارہ کا ان الذين كفروا بآياتنا جنہوں نے ہماری آیت کا انکار کیا سوف نصلیهم نارا جہنم کی آگ میں ان کو تاپیں گے اور جہنم کی آگ میں ان کو گرم کریں گے جلائیں گے کلما نضجت جلودهم جب ان کی کھال پک جائیں گے بدلناهم جلودا غیرها تو بدل دیں گے ان کو کھال ایسی کھال کے غیرها پہلے والے کھال کے علاوہ لِيَذُوقُ الْعَذَابَ یہ سزا اس لیے دیں گے کہ عذاب کو چکھ لے ان اللہ کان عزیزن اللہ قادر بھی ہے ازل سے حکیمن اور حکمت والی ذات بھی ہے کافروں کے جلانے اور مسلمانوں کو جنت کی تشکیل کرنا اس کی حکمت کو میرا رب جانتا ہے یہاں بدلنا ہوں جلودن تبدیل جلود کھالوں کے پک جائیں گے جل جائیں گے تو ان کے کھالوں کو بدل دیں گے دیگر کھالوں کو دے دیں گے لگا دیں گے یہ تبدیلی جلود دو قسم کی ہے ایک یہ کہ پہلی والی کھال جل گئی اور ختم ہو گئی مکمل اس کو ہٹا دیا دوسری نئی کھال ان کو دے دی اور اس کو واپس جلایا پھر تیسری یہ کھال حقیقتاً اللہ آپ کا بھلا کریے کہ ذاتاً تبدیل یہ ذات ہے حقیقتاً کھال بدل رہا ہے دوسری صورت یہ کھال اوپر سے جل گئی کالی کالی پڑ گئی اور اس کے بعد اللہ آپ کا بھلا کریے کہ دوبارہ اس کو تازہ کر دیا استری کر کے پھر واپس اس کو جلانا شروع کر دیا یہ تبدیل الوصف تبدیل وصفن ہے تو تبدیل ذات بھی ہے تبدیل وصف بھی ہے یوم تبدل الارض غیر الارض قرب قیامت میں اس زمین کو بدل دیا جائے گا دوسری زمین کے ساتھ وہاں بھی اسی طرح دو قسم کی تبدیلی ذاتی تبدیلی ہے یا زمین کے اوصاف کو بدل دیں گے باقی زمین ذاتی طور پر بدلے گی نہیں وہ اپنی جگہ پر رہے گی تو تبدل الارض غیر الارض تبدیل ذات بھی ہے تبدیل وصف بھی ہے یہاں بھی تبدیل الجلود ذاتن بھی ہے اور تبدیل الجلود وہ وصفن بھی ہے دونوں صورت یوم تبدل الارض غیر الارض کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها ليذوقوا العذاب جب بھی ان کے کھال پک جائیں گے بدلناهم جلودا ان کو بدل دیں گے ایسے کھال کے غیرها جو پہلے والے کی یہ کے غیر ہیں ليذوقوا العذاب یہ تبدیلی اس لیے کریں گے بدل دیں گے کہ ليذوقوا العذاب عذاب جہنم کو چکھ دیں ان اللہ کان عزیزا حکیما اب اس کے بعد ربط تقابل ہے ازداد کو بیان والذین آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا لهم فيها ازواج مطهره وندخلهم ظلا ظليلا جنہوں نے اچھے عمل کیے وعمل اس ایمان لائے اور اچھے عمل کیے سندخلهم یہ خبر بنے گا سندخلهم جنات تجري داخل کر دیں گے ایسے باغات میں کہ تجری من تحت اشجارها الانهار چار نہریں درختوں کے پاس سے یہ کہ بہتی ہوں گے خالدین فیہا ابدا ہمیشہ اس کے اندر رہیں گے سندخلهم خالدین فیہا ابدا ہمیشہ رہیں گے لہم فیہا ازواج مطہرت انہی کے لیے جنتیوں کے لیے فیہا اس ثابتتن کائنتوں کے ساتھ متعلق ہوگا جس کے ساتھ لہم متعلق ہے یا فیہا حال مقدم ازواج سے آپ کی مرضی ہے لہم انہی کے لیے ثابتت لہم فیہا جنتوں کے اندر ازواج مطہرت پاکیزہ قسم کی بیویاں ہوں گے نہ ان میں حیض نہ نفاس کسی قسم کی نہ نزلہ نہ زکام وندخلهم ظلا ظليلا گھنے قسم کی سایات میں سایوں میں داخل کریں گے گھنے قسم کے بعض درخت ہوتے ہیں ان کا سایہ گھنا نہیں ہوتا آپ نے دیکھا کہ اللہ آپ کا بھلا کرے مانے کہ درمیان سے کہیں دھوپ آ رہی ہے اور کچھ نہ کچھ تو وہ سایہ اتنا ٹھنڈا نہیں ہوتا وہاں الفافا و جنات الفافا باغات اللہ آپ کا بھلا کرے وہ ایسے ہوں گے کہ گتم گتا ہوں گے گھنے قسم کے باغات ہوں گے اور سایہ بھی گھنا ہوگا عرب کے طریقہ یہ ہے کہ کسی چیز کے مبالغہ اور تاکید بیان کرنے کے لیے اسی کی جنس میں سے صفت نقل کرتے ہیں اب ذل سایہ ہے اسی کے جنس میں سے صفت مشبہ ذلیلا ایسا سایہ جو بہت مضبوط قسم کا گھنا قسم کا سایہ ہو سمجھے لیل لئیل اور اللہ آپ کو بھلا کرے اسی طرح لف لفیف
और ज़िल्लुन ज़लीलुन, ये मुबालगा है जी। वनुदखिलुहुम ज़िल्लुन ज़लीला, ये जने दा पुत्र मसला हो गया। उसके बाद तअदी अहकाम में से एक ये भी है कि अमानत को अल्लाह आपका भला करे, जिसकी अमानत है उसको न दे। आपको बता चुका हूँ मैं, यह तद हदूद अल्लाह, समझे। तो तादी अमानत, तादी हदूद में से ये है कि अमानत को ये है कि जिसका हक है उसको न दे। इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिहा, अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अन तुअद्दुल अमानाति, अमानत अदा करो, इला अहलिहा, अहले अमानत के पास, जिनकी अमानत। ये आपको याद है जब मक्के को 10,000 नौजवानों ने फतह कर दिया, मक्के में जब दाखिल हो गया काबतुल्लाह के अंदर, तो अल्लाह आपका भला करे, ये जो उस्मान इबन तलहा अल हजबी है, हज़रत उस्मान इबन तलहा अल हजबी, उनके पास चाबी थी। अब ज़ाहिर के फतह हो गया, चाबी उनसे ले लिया, तो मेरे नबी ने फरमाया, अब वो लोग मुसलमान हो गए सारे, फरमाया कि ये अमानत चाबी इसको वापस दे दो। अब वही उस्मान इबन तलहा अल हजबी जो दरबान थे काबतुल्लाह के, उन्हीं की औलाद है, अब तक भी उनके पास चाबी है, अब तक उन्हीं के पास चाबी, समझे, चाबी भी उन्हीं के पास। उनका जुब्बा है मेरे पास, अभी मुझे याद नहीं रहा कि मैं पहन करके आता या उठा करके ला करके आपको दिखाता, समझे। इन्हीं लोगों के जुब्बा है, दिखाएंगे आपको किसी दिन। अब पता नहीं कि वो घर वालों ने रखा है या उसको उठा करके कोई अपने बच्चों के लिए रिलिंग नहीं बनाया, मैंने भी नहीं देखा। आपको बताया कि मुद्दे नबवी जो असल मुद्द है वो मदीने से, उसकी सनद भी मुझे हासिल है, मदीने से मैंने बनवाया था और घर में रखा था कि तलबा दौर हदीस को दिखाता कि अगर किसी को मुद्द बनाना है तो उसकी सनद भी है, सनद मुत्तसिल इला रसूलिल्लाह मुझे हासिल है, अगर कोई मुद्द बनाए तो इस पर माफ करके बनवा सकता है आपके लिए। अब उसमें एक दिन देखा जा करके जी, ये तकी वालों ने अल्लाह को भला करे, उसमें वो डाला हुआ है, क्या है, पानी डाला है उनकी मुर्गियाँ पी रही है और दाने डाले हुए उसमें। मैंने कहा वाह, इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिहा व इज़ा हकमतुम बैनन्नास, अब जब लोगों के दरमियान में फैसला करो तो, व इज़ा हकमतुम बैनन्नास यामुरुकुम अन तहकुमू बिल अदल, बोलो यामुरुकुम अन तक, इज़ा आ गया शर्ती, इज़ा हकमतुम बैनन्नास, जब फैसला करो लोगों के दरमियान में, यामुरुकुम अन तहकुमू बिल अदल, अल्लाह हुक्म देता है कि अन तहकुमू बिल अदल, कि अदल इंसाफ के साथ फैसले करो। तो ये बतावील मस्दर मफूल भी है यामुरु के लिए। इन्नल्लाह निअम्मा यईज़ुकुम बिही, इन बेशक अल्लाह की ज़ात निअम्मा शेउ शेअन यईज़ुकुम बिही, वो बात बड़ी अच्छी है जो अल्लाह जिसके साथ तुम्हें नसीहत करता है। अल्लाह का वो कौन, अल्लाह का हुक्म, वो बहुत अच्छी बात है कि जिसके साथ अल्लाह तुम्हें नसीहत करता है। अब कहोगे नेमा फ़ेल हो ज़मीर उस मुमय्यज़ और मा मौसूफ़ा, यईज़ु फ़ेल हो फ़ाइल कुम मफ़ूल बिही, बिही उसके साथ मुतालिक हो गया, ये जुमला सिफत बनेगा मा मौसूफ़ा के, मा मौसूफ़ा तमीज़ है उस हुआ की जो इसमें नेमा के अंदर है, ये हो गया नेमा का फ़ाइल हो गया, और अल्लाह आपका वली खबर बनेगा हज़रत मौलाना इन्ना के लिए, समझदा। इन्नल्लाह निअम्मा निअम्मा, इन्नल्लाह निअम्मा यईज़ुकुम बिही, इन्नल्लाह काना समीअन बसीरा, बेशक अल्लाह ताला समी भी है और अल्लाह ताला बसीर भी है, तुम्हारे हवाले से बाखबर है। या अय्युहल लज़ीन आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अब मसला मौलाना अमीर और मामूर के उमूर इंतज़ामी भी सूरत के अंदर है, अमीर और मामूर के अहकाम, मामूर उनको क्या करना है, अमीर की बात उनको माननी है, समझ रही है कि नहीं। या दूसरे अल्फाज में कह दो, अमीर की बात को न मानना, उससे रूगरदानी करना, ये भी तादी है, इसमें से तादी हदूद में से है। इसलिए जिहाद में ज़रूरी है कि अमीर की बात मानी जाए। या अय्युहल लज़ीन आमनू अतीउल्लाह, अल्लाह की इताअत करो, व अतीउर रसूल, रसूल की इताअत करो, अल्लाह की इताअत किताबुल्लाह, रसूल की इताअत सुन्नत रसूल है। व उलिल अम्र मिनकुम, और असहाबुल अम्र जो तुम में से उलिल अम्र है, माना हुकूमत हाकिम, उसकी बात भी मान लो। मौलाना ये होता था हज़रत अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में और नबी के ज़माने से लेकर के 800 साल तक तकरीबन ये रहा, जो इमाम कबीर होता था इमाम सगीर भी होता था, इमामत सुगरा इमामत कुबरा दोनों एक साथ होते थे, लाजिम मर्जुम थे, ये दोनों अलग अलग नहीं थे।
माना गवर्नर जो होता था मस्जिद का इमाम खतीब भी वही होता था, वज़ीर आला जो होता था मस्जिद का इमाम खतीब वही होता था, समझी। वो उलुल अमर भी है और अल्लाह को बोला हुकूमत वाला भी है और उलू अमर शरीयत भी है, उलू अमर शरीयत भी है। उसके बाद मसला उमरा के अंदर जहालत आ गई, उमरा में जब जहालत आ गई तो उमरा फिर उलमा से मशवरा करते थे, कुव्वत हाकिमा तो वो चलाते थे लेकिन कुव्वत आलिमा उलमा के पास होती थी। कुव्वत हाकिमा वो कोई बादशाह है वज़ीर है, अब इस मसले में क्या हलाल क्या है हराम क्या है, दो बंदों का झगड़ा हो गया इसको किस तरीके पर, ये उलमा की तरह रुजू करते थे। अब ये हो गया कि ये बंदा ये बादशाह है, ये उलुल अमर है आप पर, हुकूमत इसके पास है, उलु अमरिल हुकूमत है, अमर हुकूमत इसके पास है, अमर सुल्तान वलायत इसके पास है, यहाँ पर हुकूमत कर रहा है, लेकिन ये खुद मोहताज है, मसाइल को पूछता है इस आलिम से। तो अल उमरा हाकिमून अल नस, ये उमरा असल बादशाह वो लोगों पर हाकिम है और उलमा उन पर हाकिम है। तो उलमा और फुकहा तो इस आयत के बतरी कौला ही मिसाक है, किसको समझ में आ गया। और अब यह है कि उमरा का हाल ये हो गया कि जनाजे में 8 रकाते हैं, दूसरा कहते हैं कि जनाजे में 5 रकाते हैं, तीसरे से कहो कि दुआए कुनूत क्या है, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद, चौथे से पूछो कि आए दुआए कुनूत क्या है, कहते इन्ना जना कल को शर्फ सल्ली रब्बी गवर्नर, पाँचवें से पूछो कि इन्ना क्या है दुआए कुनूत क्या है, कहते अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन रहमान रहीम। 40 आदमी से पूछा कि दुआए कुनूत क्या है, कोई नाजिम कोई चेयरमैन इलाके के, ये मीरपुर ख़ास इन इलाकों में 60 साल के 70 साल के कोई नाजिम है कोई अल्लाह का भला कर क्या है चेयरमैन, ये बल्दियात वाले इंतखाबात जब हुए उस मौके पर यहाँ की कराची के सहाफ़ी गए, एक को भी दुआए कुनूत याद नहीं आया। अब चूंकि अल्लाह और रसूल की इताअत लाजिम है और उलुल अमर की इताअत चाहे वो हुक्मरान हो या फुकहा हो और उलमा, इनकी इताअत वाजिब लगैर ही है, अल्लाह रसूल की इताअत वाजिब लिजाती है, ये वाजिब लगैर ही, इसलिए इस पर यह कि आमिल का यह कि अल्लाह को तकरार नहीं हुआ, या यो अल्लज़ीन आमनू अतीउल्लाह भी है व अतीउर रसूल भी कहा और अतीउ उलिल अमर नहीं कहा, समझे। माना यह कि उलुल अमर पर यह चूँकि मैंने अर्ज़ किया कि इनकी इताअत वो इताअत वाजिब लिजात ही नहीं है वाजिब लगैर ही, इसको समझ में आ गया, इस बुनियाद पर समझ रही है कि नहीं। और इताअत आम मुतलक है, इतबा फेल में होता है और इताअत आम मुतलक है, इताअत कौल और फेल दोनों में, समझ रही है कि नहीं। इसलिए जहाँ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतबा आ गया फेल में आ गया तो यहाँ अल्लाह को बोला कर इतबा फिल कौल भी आ गया, इतबा फिल कौल भी आ गया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह और रसूल की इताअत करो, व उलिल अम्र मिनकुम, और जो तुम में से उलुल अम्र है, फ़इन तनाज़तुम फ़ी शैइन जदीदिन, अगर किसी मसले में तुम्हारा झगड़ा हो जाए जो कि गैर मनसूस, फ़ी शैइन गैर मनसूस अलैह, जो मनसूस अलैह नहीं है, फ़रुद्दूहु इलल्लाह व रसूल, उसको किताबुल्लाह की तरफ और रसूल की तरफ उसको लौटा दो, सुन्नत की तरफ। इसलिए हम कहते हैं एलम अन्न उसूल शर सलासत, उसूल मुतलका वो सलासा है, अल किताब व सुन्नत वल इजमा और वल असल राबे, ये है नए मसले को लौटाएं, वल असल राबे अल कियासु, कियास मरदूद है यानी इसको लौटाया जाएगा इल अल किताब व सुन्नत वल इजमा। इसलिए तौज़ी तलवी में आपने पढ़ा है बाज़े वो मसाइल जो कियासी है माखूज़ मिन अल किताब है, कियासुन माखूज़ मिन सुन्नत है, कियासुन माखूज़ मिन अल इजमा है, पढ़ा है नहीं पढ़ा है, ये कियास महज कियास वो हमारे यहाँ कोई दलील नहीं। इसलिए शामी में कहा अब्दुल्लाह इब्न मुबारक का शेर नकल, फलाना तो आदाद रब्बिन फलाना तो रब्बिना आदाद रमिलिन अला मर्रद कौल अबी हनीफा, जो मुज्तहिदीन के कौल को रद्द करता है तो जितने कंकरियाँ इतनी लानतें उस पर, ये उसके बारे में मुज्तहिद के कौल से कोई मलून नहीं बनता उसके रद्द करने से,
مردود بنتا ہے، اللہ آپ کا بھلا کرے، وہ قیاس جانتا بھی ہے کہ ماخوذ من الکتاب ہے، ماخوذ من السنت ہے، تو وہ رد القیاس نہیں کر رہا، وہ رد القیاس الماخوذ من الکتاب، کتاب اللہ کو رد کر رہا. پھر قیاس اللہ آپ کا بھلا کرے مظہر ہوتا ہے، وہ مثبت اور موجد نہیں ہوتا. یہ میں اور آپ ہم اوپر سے جا رہے ہیں کہ گلاس کدھر ہے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، گلاس کدھر ہے. اب مولوی منظور کو معلوم ہے، اس نے ٹوپی ہٹا دی. آپ کا وہم و گمان نہیں تھا کہ یہ ٹوپی کے نیچے گلاس ہوگا، پوری گلاس جو بھری ہوئی پانی سے. مولوی منظور نے ٹوپی ہٹا دی، آپ کو گلاس دکھایا. مولوی منظور مثبت اور موجد نہیں ہے، مظہر الگلاس ہے، گلاس کو آپ کو ظاہر کر کے دکھایا. مسئلہ کتاب اور سنت میں ہوتا ہے، کتاب اور سنت سے جڑا ہوا ہوتا ہے، لیکن ہر بندے کی رسائی اور استعداد نہیں ہے کہ وہ وہاں تک پہنچ سکے. مجتہدین کا کمال ہے کہ اس مسئلے کو ظاہر کرتے ہیں. اس لیے ہمارے یہاں قاعدہ یہ ہے، القیاس مظہر لا مثبت. بولو. اس لیے امام ابو حنیفہ محلل اور محرم نہیں ہے. ارے محلل اور محرم تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہیں ہے. لم تحرم ما احل اللہ لک، اللہ نے جس چیز کو حلال قرار دیا آپ کیسے اس کو حرام قرار دیتے ہیں؟ تحلیل و تحریم کا مالک تو محمد رسول اللہ بھی نہیں ہے، سمجھے؟ تو ائمہ مجتہدین وہ حلت اور حرمت کو بیان کرتے ہیں، وہ بتاتے ہیں، بناتے نہیں ہیں. حلت و حرمت بتاتے ہیں، بناتے نہیں ہیں. کوئی جھگڑا نہیں ہے. یہ الو کا پٹا غیر مقلد مولوی صرف اتنا کہتا ہے، جو بخاری اور جو قرآن سے مسئلہ میں نکالوں میرے اردو کی سمجھ میں اس کو مان لو. ہم کہتے ہیں کہ تمہاری سمجھ سے بڑھ کر ابو حنیفہ کی سمجھ پر اور کچھ نہیں. بات صرف اتنی سی، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ بات صرف اتنی سی. اور باقی اتباع میں، میں لفظ اتباع میں بحث کر چکا ہوں کہ چوں چوں نہیں کرو، صاف صاف بتاؤ. اتباع عام مطلق، اتباع محمود فتبعونی، اتباع مضموم ومن یتبع خطوات الشیطان، شیطان کی پیروی اتباع مضموم. آیا مسئلہ سمجھ؟ اسی طرح تقلید محمود و ائمہ مجتہدین جن کے قیاس قرآن و سنت اجماع سے ماخوذ ہوتا ہے، اور تقلید اللہ، تقلید مضموم، تقلید مضموم، تقلید الآباء کہ ان کے آبا کچھ جانتے بھی نہیں ہے. لا یقلون شیئا ولا یہتدون، نہ عقل ہے نہ ہدایت ہے. اللہ کے لیے مسئلہ آپ کو سمجھ میں آ گیا؟ اس میں ہمارا قصور کیا ہے کہ آپ ہمیں مشرک قرار دیتے ہیں؟ آخر یہ 700-800 آدمی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ مولوی منظور کو نہ محلل سمجھتے نہ محرم سمجھتے. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ترجمہ کرے گا، میرے ترجمہ پر اعتماد کرتے. اب آپ کا استاد خود محتاج ہے ابو حنیفہ کا. ہم کہتے ہیں کہ ابو حنیفہ نے جو اصول مقرر کیے، اصول کی تدوین کی ہے، ابو حنیفہ شافی مالک احمد بن حنبل، وہ اللہ آپ کا بلا کر یہ ہے کہ ان کا علم ہم سے مضبوط ہے. جو تشریح کرتے ہیں ہم اس تشریح کو لیں گے. آپ کہتے ہیں کہ نہیں، ابو حنیفہ کی تشریح شافی مالک احمد بن حنبل کی تشریح مردود ہے. تو ان کی تشریح مردود ہے، اور تمہارے لاہور والے مولوی جس کو عبارت پڑھنا بھی نہیں آتا، سمجھے؟ یہ رمضان میں، پچھلے رمضان میں ایک دو نے کچھ عبارتیں حدیث کی پڑھی، وہ تراوی کے متعلق، تو میں نے رگڑا دیا. پھر اس نے بولا بھی نہیں اس کے بعد، اس کے جواب میں کہ بھائی عبارت تو کم از کم صحیح پڑھو نا. جیسے کہ ہمارا مجتہد مولوی ملم یارف قول امام ہی کو پڑھتا ملم یارف، سمجھے؟ لیکن احمقوں کی کمی نہیں ہے، احمق پھر بھی اس کے پیچھے پڑے ہوئی ہے کہ اس کو مجتہد سمجھتے. دنیا میں قرآن میں یارفون یارفون عرف یارفون بھرا ہوا ہے، لیکن وہ پھر بھی لم یارف، اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ضرب یضرب کیا ہے، سمی یسمو کیا، فتح یفتو کیا. یہاں یہی ہے مانا، ابو حنیفہ کو ہم محلل اور محرم نہیں سمجھتے، سمجھے؟ اور اتخذوا احبارہم ورہبانہم ارباب نیایتیں پیش کی جاتی ہمارے خلاف. وہاں صحابی سے نبی نے پوچھا کہ جس چیز کو وہ حلال قرار دیں، جس چیز کو وہ حرام قرار دیں، تم اس طریقے پر نہیں؟ صحابی نے کہا ہاں. ان کی تحلیل اور تحریم کا اعتبار ہوتا ہے، اور یہ صحیح قول الصفام بھی آپ کے سامنے گزرا.
हम खुदा की कसम इसे नहीं करते। तकलीद हम कर रहे हैं, हम तकलीद में मुबतला है, हमें मालूम है। लेकिन एक चीज़ मैंने आपसे अर्ज़ की कि अहमक न बनो, सिर्फ इतना सा पूछो कि ईमान तकलीदी काबिल कबूल है या नहीं है, बस। ईमान तकलीदी, ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान पूरी कायनात के ईमान सब की ईमान तकलीदी है, दलील कोई भी नहीं जानता। चाहे फतावा सनाइया आप ले लेंगे, फतावा सत्तारिये देखेंगे, फतावा अहले हदीस देखेंगे, फतावा गुरबा अहले हदीस देखेंगे, कोई भी फतावा सलफिये देखेंगे, सब में यही है ईमान तकलीदी। मैं जैद से कहता हूँ कि लिमादा तकरो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तुम क्यों पढ़ते हो, आप मोमिन कैसे? कहते हैं कि लियानी अकरो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैं ला इलाहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ता हूँ। मैं कहता हूँ लिमादा, वो कहते लियानी रहीतुन्नास, लियानी रहीतुन्नास यकरऊना कदालिक, लोग इस तरह पढ़ते हैं। वली वली अन्नी समयतुन्नास कदालिक, मैं लोगों से इसी तरह सुनता हूँ। वो दलील को क्या जानता है, दलील तो तुम लोग भी नहीं जानते। जो उस दिन मैंने आपसे अर्ज किया कि दलील का तो आपको पता ही नहीं, और गैर मुखल्लिदीन का जो मुज्तहिद था उस पर मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि नमाज पढ़ो, इसकी दलील क्या है? उसने कहा अकीमुस सलात। फरमाया अकीमुस सलात तो हुक्म है, दलील बताओ। जब मुज्तहिद आजम का हाल यह है कि दलील और हुक्म में फ़र्क नहीं करता, तो आवाम क्या फ़र्क करेंगे? आप समझ रहे हैं? इस वजह से बोले साहब कि तकलीद में अबू हनीफा को ना इमाम अबू हनीफा शाफी मालिक को ना मोहम्मद रसूल्ला का दर्जा देते, ना अबू बकर उमर का दर्जा देते। करोड़ों अबू हनीफा मोहम्मद की जूतियों पर कुर्बान देते, लेकिन करोड़ों गैर मुकल्लिद अबू हनीफा की जूते पर कुर्बान देते। समझ रही बात? सिर्फ इतनी सी। फिर आप ये जो 700-800 आदमी आप बैठे हुए हैं, आप लोग बताओ कि तकलीद अबू हनीफा शिरक है, इस पर किताबें हैं। तकलीद शाफी पर कि वो शिरक है, तकलीद मालिकिया कि वो शिरक है, और तकलीद हनाबिला कि वो शिरक है, इस पर किसने कोई किताब पढ़ी? हाथ खड़ा करें। उसकी वजह है कि हनाबिला के पास सऊदीया है, मालिकिया के पास दुबई है। हनाबिला के पास सऊदीया और शाफिया के पास भी सऊदीया, और मालिकिया की हुकूमत है दुबई में। रियाल और दिरहम दोनों हैं, और हनफिया बदबख्तों के कहीं भी नहीं, इसलिए वो मुशरिक है, पैसे वाले मुशरिक नहीं। वरना हिंदुस्तान और पाकिस्तान का कोई अहले हदीस, तुम इसको कहना भी हराम है, हिंदुस्तान पाकिस्तान का कोई अहले हदीस आपको नहीं मिलेगा गैर मुकल्लिद की जिसने इस पर कोई किताब लिखी अलल इतलाक। हमारे मौलाना अब्दुस्सलाम पंजफीरी हजरत महसूस न फरमाएं, उनसे मेरे बहुत अलग सर एक बड़ी अच्छी दोस्ती थी। बाद में वो जा कर के सलफ़ी बन गया, कराची तशरीफ़ लाते थे, पहले ये इख्तलाफात नहीं थे। फारूकी में भी उसका कई दफ़ा दर्स हुआ, बाद में फिर ये कि वो पंजफीरियों से अलग होकर के सलफ़ी बन गया। तो यहाँ जामे तो दरासात में आता था, यहाँ 10,000 लोग होते थे उनके सबक में, लेकिन जब गैर मुकल्लिद बना तो 200 भी नहीं होते थे, 10,000-9,000 उसके सबक में, दौरे तफसीर में। एक ज़माने से पढ़ाया था उसने खैबर पख्तू में, और बाद में जब वो गैर मुकल्लिद बना तो 200 भी नहीं होते थे, नंगे सर वाले। यहाँ जामियतुद्दिरासात जामे अबी बकर के अंदर, जामे अबी बकर में नंगे सर पतलूम वाले 100-150 भी नहीं होते थे। तो मैं गया, हज़रत अकदस मेरे साथ थे, मौलाना अब्दुल रशीद अशरफुल मदारिस के शेखुल हदीस मेरे बड़े भाई हैं, बड़े वो मुनाजरा शुनाजरे का उसका बड़ा शौक़ भी है। मैं मुनाजरा नहीं करता, डरता भी हूँ मुनाजरा, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। बाद लोगों को छेड़ता हूँ जिनको ज़्यादा शौक़ होता है, तो फिर शौक़ पूरा कर लेता हूँ उनका। तो हम लोग गए हज़रत मौलाना अब्दुस्सलाम रहमतुल्लाह अलैह, तो गैर मुकल्लिदीन के बड़े बड़े उलमा भी जमा हो गए, वो चूँकि वह गैर मुकल्लिद बन गया था। बातों में मैंने कहा हजरत तफसीरों में सबसे 2.5-3 लाख तफसीरें कुरान की है, सबसे अच्छी तफसीरें कौन सी हैं? उसका एक बड़ा मुताला था,
फरमाया कि तफसीर रूहुल मानी और तफसीर नसफ़ी, तफसीर नसफ़ी, तफसीर रूहुल मानी, तफसीर कबीर, तफसीर इब्ने कसीर, ये असल चार तफसीरें हैं। मैंने अर्ज़ किया कि हज़रत इनमें से दो तो शाफ़ी है और दो हनफ़ी है, तो मुशरिकीन की तफसीर है, आप किसी मुवहिद की तफसीर बता। अब गैर मुकल्लिदों को वहाँ चुप रहा है कि ऐसी बातें कैसे कर रहा। मैंने कहा 2.5-3 लाख तफसीरों में से आप कहते हैं अच्छी तफसीरें चार हैं, तो इन अच्छी तफसीरों में जो दो तो हनफी है, दो शाफी है। मैंने कहा अहले हदीस जो मुसलमान हो उनकी तफसीर, ये तो मुशरिक है, मुकल्लिद है, और मुकल्लिद तकलीद शिर्क है। तो हजरत की ज़बान बंद हो गई, हजरत की ज़बान बंद हो गई, आगे हजरत की गाड़ी चली नहीं। फिर मैंने अर्ज़ किया कि हदीस, एक हदीस सही होती है, एक मुहद्दिस उसको सही कहता है, दूसरा मुहद्दिस कहता है ये ज़ईफ़ है, तीसरा फिर कहता है सही है, चौथा कहता है कि ज़ईफ़ है। तो हदीस का सही और ज़ईफ़ होना ये इजाफी चीज़ है, इसको किस चीज़ से मालूम करेंगे? तो हज़रत अकदस ने फरमाया कि उसूल फ़िक्र से, बहुत अच्छी बात की, फरमाया इसका फैसला उसूल हदीस और उसूल फ़िक्र से होगा। मैंने कहा हज़रत उसूल हदीस और उसूल फ़िक्र में अहले हदीस हज़रात की कोई किताब बता दें। हज़रत से तो रहा भी नहीं, हज़रत से हुआ नहीं, तो एक अहले हदीस बैठा हुआ था गैर मुकल्लिद, उसने कहा इरशादुल फ़ुहूल। मैंने कहा इरशादुल फ़ुहूल चोर है, अल्लामा शौकानी, वो चोर है, उसमें इस्तेदाद नहीं है, उसने चोरी करके शाफिया और हनफिया से चंद इस्तेलात अभी लिखी, तुम इससे पहले बताओ, उसकी कोई हैसियत ही नहीं हो, वो टक्के के भी नहीं है इरशादुल फ़ुहूल, तुम सही बात बताओ। नदारत, आगे कुछ भी नहीं। फिर किसी ने पूछा मन हाजा, मजलिस में पूछा कि मन हाजा, उन्होंने कहा मंजूर अल बलोशी, जो आहिस्ते से थोड़ा थोड़ा इशारा करता है, समझ शर्मी है कि नहीं। तो फिर उनका जो मुदीर था, मुदीर ने कहा कि आप मुझे बताएंगे कि अशायरा पर हक है या मातुरीदी है, तुम लोग मातुरीदी हैं, और अशायरा की किताबें आपके शरह कायद, वो अबुल हसन अशरी, शरह मवाकिफ़, शरह मकासिद में भी, तो आप किसको ठीक कहेंगे? मैंने कहा अशरी और मातुरीदी एक है, आपने अलग समझाएंगे, समझे? वो किस तरह? मैंने कहा अल्लामा अबुल हसन अशरी ने जो तौबा करके मंतिकी और फलासफे वाले इतिकादियात को छोड़कर आखिर ज़माने में अलअकीदतुल इस्लामिया जो उसने लिखा और अल इबानत अन उसूल दियानत लिखा, उससे आपको जो इतराज़ है मुझे बोलो, वो किताब मेरे पास है, सऊदी से भी छपती है। कह लगे उसमें कोई एतराज़ नहीं है। मैंने कहा जब एतराज़ नहीं, खामोश है। आप जिन अकायद पर एतराज़ कर रहे हैं अबुल हसन अशरी की, हज़रत अकदस ने उनसे तौबा किया और फरमाया खुद आखिर में कि इन खलात अन अकायद अल्लती कुन तो अलया कमा अन खले अन सोबी हादा, कमीज़ को उठा करके फेंक दिया जैसे इस कमीज़ से मेरा ताल्लुक़ नहीं, वो जो अकायद फ़लासफे वाले और उनसे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं। कह लगे शेख आप हमें टाइम देंगे, हम तफसील से आपसे गुफ्तगू करना चाह रहे हैं। मैंने कहा सुभान अल्लाह, बिल्कुल तफसील से जामे फारूकी में आ जाएँ या मुझे अपने पास बुलाएँ, लेकिन मेरी बदकिस्मती न आए न बुलाए, समझता है, न आए न बुलाए, निज़ाए लफ्ज़ी है मौली साहब, समझ शरीफ है कि नहीं है। अबू हनीफा और शाफी मालिक अहमद बिन हम्बल, उनकी हैसियत एक तर्जुमान की है, वो शारे नहीं है बल्कि शारे है, बोलो, वो शारे नहीं है बल्कि क्या है, शारे है। तशरीह करते हैं बुखारी की शुरुआत, आपके भी गैर मुकल्लिदीन ने लिखी, कुरान के अपना मुँह काला कर दिया जूनागढ़ी ने, जो कवायद से तो बिल्कुल, अगर आप कसम भी उठाइए कुरान आपके सामने है कि जूनागढ़ी को कोई पता नहीं कि कवायद क्या होते हैं, और वह गब्बी इस किस्म का कि एक जगह एक बात लिखता है, दूसरी जगह दूसरी बात जा करके लिखता है। और उम्मत इस्लामिया को इन्होंने, आप मुझे सिर्फ बताएं कि वो 2-3 जगहों में तफसीर में सूरह फातिहा का मसला लिखता है, लेकिन उस पूरे तफसीर में अहसनुल कलाम में आप जा कर के अहसनुल बयान में, उसमें अल्लाह का भला करे तलाश करें कि फातिहा पढ़ना किधर है।
रफ़ायदेन का शरी हुक्म क्या है, सुन्नत मुअक्कदा है, वाजिब है, फ़र्ज़ है, क्या है, ये इनकी किताबों में नहीं। ये उम्मत को सिर्फ तशवी, इसलिए कि लकीर के फ़कीर है मौलवी साहब। इस वजह से मौलवी साहब ख्याल कर लेना, इत्तबा इत्तबा लघवी एतबार से कौल में इस्तेमाल होता है, बाकी इत्तबा बिदलील होता है और तकलीद बिला दलील होती है। ये किसी मालिकी का कौल हजरत ने नकल किया, अल्लामा अनवर इसने अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने हकीम उल उम्मत ने किसी मालिकी का कौल, उसको लेकर के हमारे सर पे इन्होंने ये ऐसा वावेला शुरू किया। इसी तरह आपके एक और मौलवी साहब ने किताब लिखी है तकलीद की शरी हैसियत, उसको तकलीद मुतलक और मुतलक तकलीद का भी कोई पता नहीं, वो दोनों को एक डंडे से हांकता है, समझे मुझे। एक बड़ा मौलवी साहब है कि तकलीद की शरी हैसियत, समझ रही मियाँ कि नहीं। काश कि उसको इतना तो मालूम होता कि क्या है तकलीद मुतलक और मुतलक तकलीद, दोनों गधे घोड़े का कोई फ़र्क क्या नहीं, कुछ फर्क पड़ गया। इसलिए हम अबू हनीफे के मुखलिद है, हम न इस तकलीद की शरी वाजे का मुखलिद है न उस मालिकी का। वो हज़रत अकदस का तसामो है, अल्लाह गरी के रहमत कर दें, कुर्बान जाऊँ, पर किसी मालिकी का कौन नकल कर रहा है, हज़रत का अपना मसला। और अगर हज़रत का मसला हो भी होता भी, हज़रत ने हज़रत इसके हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के बाद मवाइज़ में आपको मिलेगा, हाजी साहब के बाद हज़रत हकीम उल उम्मत के खुद कुछ ख्याल ये भी हो गया कि मैं जिसके मसलक को सही पाऊँगा उसको अमल करूँगा उस पर। हज़रत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मैं कुछ मसाइल लिख कर के आपको भेजता हूँ और आप उसमें मुरज्जिहात को कहा कि बयान करें और मुझे ये बताएं कि अबू हनीफा के यहाँ इन द तारुज, जब दलाइल में तारुज होता है तो मुरज्जिहात कितने किस तरह तरजीह होंगे, वो उसूल सारे मुझे जमा करके बता दो और शाफी के मालिक के, तो फिर मैं भी मानूंगा कि तेरे अंदर सलाहियत है तरजीह कायम करने की। हज़रत हकीम उल उम्मत को हज़रत गंगोई ने लिखा, हज़रत गंगोई हज़रत हकीम उल उम्मत को बात समझ में आ गई, कहने लगे मेरी तौबा है, इंशाल्लाह आज के बाद कुछ भी नहीं होगा, वही होगा जो गंगोई कहेगा, समझे। ये मवाइज़ में आपको मिलेगा इंशाल्लाह, पुराने मवाइज़ में हज़रत के, हज़रत हकीम उल उम्मत के, हज़रत के खुद बड़े बड़े मुनाज़रे हैं इमाम जाफ़र वगैरह से, दीगर हज़रात से, इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के। मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं आपको यह कि बता देता, मसला कुछ भी नहीं है मौलवी साहब, सिर्फ एक तशरीह पर इमाम साहब के एतमाद है, इस पर अगर किसी को आग लगती है तो लगने दो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम, यहाँ इसलिए आमिल का तज़किरा नहीं, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शय्इन गैर मनसूसिन अलैह, अगर कोई गैर मनसूस अलैह किसी मसले में इख्तलाफ हो जाए, फ़रुद्दूहु इलल्लाहि इला क़ौलिल्लाहि सुब्हानहू व तआला व इला हदीसिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन कुंतुम तूमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अल्लाह और आखिरत पर अगर आपका ईमान है तो फ़रुद्दूहु इलैहि, इन कुंतुम तूमिनूना बिल्लाह, ज़ालिका का माना अर्रद्दु इलल्लाहि व इलर रसूली, अल्लाह रसूल की तरफ इसको लौटा देना खैर बेहतर है, व अहसन तावीलन, और अंजाम के अतबार से बहुत अच्छा, समझे। अलम तर इलल्लज़ीन यज़ुमून अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िल इलैका व मा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक, असल में हमारे यहाँ मसला ख़त्म हो गया, सिर्फ शरह जामी सही पढ़ो, शरह जामी और हिदायतुन्नव और नहमीर, अगर आपको ये चीज़ें सही आ जाएँ, अपने उसूल फ़िक्र की किताबें सही पढ़ो, बाकी कुछ नहीं करो, समझे, बाकी कुछ भी नहीं करो, सिर्फ उस गैर मुकल्लिद को बस ये कहो बग़ैर एराब वाली किताब ला करके कहो इसकी इबारत पढ़ो, बस मुनाज़रे की ज़रूरत भी नहीं है, कसम खुदा की मैंने इनको देखा है, लकीर के फ़कीर। और हमारे यहाँ चूँकि इल्म ख़त्म हो गया और इस्तलाहात ख़त्म हो गई, सलाहियत नहीं है, वली साहब आप तकड़े नहीं हैं, वरना गैर मुकल्लिद और ये फिरक के बातिल, खुदा की कसम कुछ भी नहीं है। काश कि आप थोड़ी से नहमीर और ये चीज़ें तरतीब से तवज्जो से ज़रा पढ़ लो ना, अकाबरी ने जो अलम तर इलल्लज़ीन यज़ुमून अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िल इलैका, आप क्या आपको मालूम नहीं है वो लोग, अल्लज़ीन यज़ुमून अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िल इलैका, जिनका गुमान ये है कि कहते हैं अन्नहुम आमनू, उन्होंने ईमान लाया बिमा उस कुरान पर, उन्ज़िल इलैका, जो आप पर यह कि नाज़िल हो, अब जो अल्लाह और रसूल पहले आ गया, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ठीक है, अल्लाह रसूल की तरफ, अब उन लोगों का जिक्र करा कि जो अल्लाह रसूल के हुक्म से रूह गर्दा नहीं करते,
انم امن بما انزل الیک، جو کہتے ہیں کہ اس قرآن پر ایمان ہے کہ جو آپ پر نازل ہوگا، حدیث پر، وما انزل من قبل کے آسمانی کتابوں پر، پھر حال یہ ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، یزعمون، یہ حال بنے گا اللہ آپ کا بھلا کہ یزعمون کی ضمیر سے، یزعمون گمان یہ ہے، در حال ہے کہ یریدون یتحاکم الی الطاغوت، وہ اپنے فیصلے کعب بن اشرف کے پاس لے جانا چاہ رہے، طاغوت شیطان کے پاس، وقد امروا ان یکفروا بھی، ان کو حکم ہو چکا ہے، حال یہ کہ ان یکفروا بھی، طاغوت کا وہ انکار کر دیں، ویرید الشیطان ان یضلهم ضلالا بعیدا، اور شیطان چاہتا ہے ان کو دور کے راستے پر ان کو بھٹکا دے اور ان کو گمراہ کر دے، دوری کی گمراہی، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا، جب ان سے کہا جاتا کہ آ جاؤ، إِلَى مَا أَنزَلَهُ اللَّهُ، اللہ نے جو قرآن اتارا ہے، وَإِلَى الرَّسُولِ، اور حدیث اس کی طرف آ جاؤ، تو رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ جَزَاءَ کا، آپ دیکھیں گے منافقین کو اس حال میں، يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا، وہ آپ سے یہ روگردانی کرتے، روک سے آپ سے روکتے ہیں لوگوں کو آپ سے کامل روکنا، فَكَيْفَ حَالُهُمْ، ان کا حال کس وقت ہوگا، اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ، کس طرح ان کا حال ہے، اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ، جب ان کو کوئی مصیبت آتی ہے، بما قدمت ایدیہم، ان کے اپنے ہاتھوں کے بد کرداری کی وجہ سے جو ان کے ہاتھ کر لیتے ہیں، ثم جاؤک یحلفون باللہ، پھر آ کر کے آپ کے پاس قسم اٹھاتے ہیں، مولانا یحلفون خود قسم ہے، سمجھ رہی ہے، اب ان اردنا الا احسانا و توفیقا، یہ جواب قسم ہے، سمجھے، قسم اور جواب قسم، اللہ آپ کا بھلا کر یہ کہ یہ جاؤ کی ضمیر سے حال ہے، اور جاؤ کا پھر عطف ما قبل پر، فکیف اذا اصابتهم، اذا اصابتهم مصیبت، جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے، بما قدمت ایدیہم، ان کے اپنے ہاتھوں نے جو کچھ بھیجا ہے ان کی بد کرداری کی وجہ سے، ثم جاؤک، پھر آپ کے پاس آتے ہیں اللہ کا اس حال میں، یحلفون باللہ، پھر قسم اٹھاتے ہیں، ان اردنا الا احسانا و توفیقا، کہ ہم نے اللہ کا بھلا کر یہ کہ کیا ہے، ان اردنا ما اردنا، ہمارا کوئی مقصد نہیں تھا، الا احسانا و توفیقا، مگر بھلائی، اور یہ ہے کہ اللہ کا بھلا کر یہ کہ درستی اور مصالحت، توفیق، موافقت، اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم، یہی لوگ ہیں کہ یعلم اللہ ما فی قلوبہم، اللہ کو معلوم ہے، ما ثبت فی قلوبہم من النفاق، ان کے دلوں میں جو کچھ نفاق ہے، اذا کان الامر کذلک، صورت حال یہی ہے، اعرض عنہم، ان منافقین سے روگردانی کرو، وعظہم، اور ان سے اللہ کا بھلا کر، ان کو نصیحت کرو، وقل لہم، اور ان سے کہہ دو، قولا بلیغا، ایک بلیغ بات ان سے کہہ دو، ایسا قول بلیغ، حال کونہ مؤثرا فی قلوبہم فی انفسہم، ان کے دلوں میں گھرا ہوا ہو، آپ کو مسئلہ سمجھا، آپ کا مولوی صاحب کہتے ہیں وَقُلْ لَهُمْ، کہہ دو ان سے، قَوْلًا بَلِيغًا، بلیغ بات، ان سے کہہ دو، ان کے متعلق قول بلیغ، ان سے کہو ان کے متعلق، آہ کمال تیرا جنیدا پتریا، یہ قولن بلیغن سے فی انفسن جار مجرور پہلے آ گئے یا حال مقدمے، وَقُلْ لَهُمْ، اور ان سے کہہ دو، قولاً بلیغاً، ایسا بلیغ بات فصیح ان سے کہہ دو کہ مؤثراً فی قلوبہم فی انفسہم، حال کونہ مؤثراً، یہ حال مقدم ہے قول بلیغ سے، ان کے دلوں کے اندر گھر جائے، ان من البیان لسحرا، محمد رسول اللہ کا بیان، اس سے بڑا کیا کس کا جادو ہو سکتا ہے، وہ میرے نبی کا بیان ہے جو فصیح و بلیغ، اللہ کا بلا کرے، اڑ ہو گیا مولانا، یہ اس قصے کی طرف اشارہ ہے نا، کہ جب منافق اور یہودی، منافق جو 42 مسلمان اور یہودی کا فیصلہ میرے نبی نے کیا، لیکن پھر بھی سمجھا کہ عمر کو غصہ زیادہ آتا ہے، لہذا کہا میں اس فیصلے کو یہودی کے حق میں فیصلہ ہوا، کہا کہ نہیں اس فیصلے کو میں نہیں مانتا، جاتے عمر کے پاس فیصلہ کرتے، حضرت عمر کے پاس آگئے، یہودی نے کہا کہ پیارے عمر، آپ کے نبی نے فیصلہ کیا ہے، لیکن یہ آپ کا بندہ، آپ کی لائن کا بندہ، آپ کے گروپ کا بندہ، مسلمان، حالانکہ وہ منافق تھا، یہ مطمئن نہیں ہے، یہ دوبارہ آپ سے فیصلہ کرانا چاہ رہا ہے، حضرت عمر نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، سوچتا ہوں، ابھی آ رہا ہوں، گھر سے جا کر کے تلوار لے کر کے آئے، اس کی گردن اڑا دی، سمجھے، گردن اس کی اڑا دی، فرمایا جو محمد کے فیصلے کو نہ مانے اس کا یہ فیصلہ، میں نے فیصلہ کر دیا، اس کے بعد اس کے رشتہ دار آ گئے، ثم جاؤک، پھر اس کے رشتہ دار نبی کے پاس آ گئے، یحلفون، قسم اٹھاتے ہیں، ما اردنا، خدا کی قسم، ہم کوئی مقصد نہیں تھا عمر کے پاس جانے سے، الا احسان، بھلائی مقصود تھی، توفیق، موافقت، ہم تصفیہ، مزید تصفیہ چاہ رہے تھے، بولو، تصفیہ چاہ رہے تھے، صورت حال کی تصفیہ، آپ کی مخالفت نہیں تھی، خلاصہ یہ کہ عمر نے ہمارے بندے کو ناجائز مارا، عمر سے ہمیں قصاص دلوا دو، میرے نبی اسی میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی میں تھے، ان کی بات سن رہے تھے کہ جبریل آ گیا، جبریل نے کہا کہ نہیں، بہت اچھا کیا عمر نے، آج سے یہ عمر نہیں ہے، یہ عمر فاروق ہے، تو اس سے، اس واقعے سے پھر حضرت عمر کو اللہ پاک نے فاروق کا لقب دیا، ایک ہے فارق اور ایک ہے فاروق، مبالغہ کے ساتھ، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، اور زیادہ مبالغہ، یعنی بہت بڑا حق اور باطل کے درمیان میں فرق کرنے والا، سمجھے، اے جی، اولئک الذین یعلمون،
उसके बाद फरमाते हैं कि जी रसूलों को भेजा इसलिए जाता क्योंकि बात मानी जाए, वमा अरसलना मिन रसूलिन, किसी ये मिन जायद है, किसी रसूल को भी नहीं भेजते हम लोग मगर इल्ला लियुता, इसलिए भेजा जाता कि उसकी पैरवी की जाए बिइज़्निल्लाह, इल्ला अल्लाह के हुक्म से, वमा अरसलना मिन रसूलिन इल्ला लियुता, उसकी इताअत की जाए अल्लाह आपका भला करे। फरमाते हैं हालकूनी माज़ून बिइज़्निल्लाह मामूरम बिइज़्निल्लाह, मालूम ये हो गया कि नबी मुता होता है कायनात उसकी मुती होती है, समझ रही है कि नहीं। और यही चीज़ है अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल कि अल्लाह रसूल की इताअत करोगे तुम मुती बनोगे, रसूल मुता बनेगा। वलव अन्नम वलव सबत अन्नम लव सबत अन्नहुम जाऊ का, अगर ये आप अल्लाह आपका भला करे, लव सबत अन्नम जाऊ का ये आपके पास आते हैं, इस जलम अनफुसम जबीन उन्होंने जुलम किया था, इस जलम ये ज़र्फ बनेगा जाऊ के लिए, वलव सबत अन्नहुम जाऊ का वक्त जुलमहिम अला अनफुसिहिम, अपने आपको समझ में आए तरकीब समझ में आ गई, ये ज़र्फ बनेगा जाऊ के लिए जब ये कि आपके पास आ गए जुल्म करते वक्त, फस्तग़फिरुल्लाह इस्तग़फार करते, वस्तग़फर लहुमुर रसूल नबी भी इनके इस्तग़फार कर लेता, अगर ये आते आपके पास लवज्जतुल्लाह तवाबर रहीमा अल्लाह इनको माफ़ कर देते हैं इनकी तौबा को, इसलिए कि अल्लाह की ज़ात रहीम हूँ, अल्लाह ताला रहीम और गफूर है। फ़ला व रब्बी का ला ज़ायद है, व रब्बी का तेरी रब की कसम है, ला युमिनु नमो मुकम्मल मोमिन नहीं होंगे, हत्ता युहक्किमू का यहाँ तक कि आपको जज बनाए हकम बना दे आपको, फ़ीमा उन मसाइल में कि शजर बैनहुम इनके दर, मौलाना शजर माजी का सीगा, शजर के अंदर हुआ ज़मीर राजे है और इसका मर्ज खुद शजर है, शजर फ़ेल हदसी फ़ेल इस्तिलाई उस पर दलालत कर रहा, जैसे फलम्मा तबैन लहू में मैंने अर्ज़ किया फलम्मा वक़ा अल बयानो, यहाँ पर फ़ीमा वक़ा शजर बैनहुम फीमा अवका शजर, ख्याल कर लेना है ये एक नया कायदा है, समझ रही है, ये मोमिन नहीं होंगे हत्ता युहक्किमू का ला युमिनू के साथ मुतालिक हो, यहाँ तक कि आपको हकम बना दी, फीमा उन मसाइल में शजर बैन जो उनके दर में इख्तलाफ हो जाए, सुम्मा ला यजिदु फी अनफुसिहिम, फिर अपने दिलों के अंदर महसूस न करे हरजन किसी किस्म की तंगी, मिम्मा खज़े तो हरजन कायन मिम्मा खज़े तो जो आपने ये कि फैसला किया तंगी भी महसूस न करे, वही सलीम तस्लीमा और सर तस्लीम खम कर ले इसको तस्लीम भी कर ले, ये तीन शर्तों से आदमी मोमिन होगा, एक ये कि अपने मसाइल में आपको हकम बना दे, दूसरा आपके फैसले दिल में जो आप फैसला करे कुरान और सुन्नत से जो फैसला हो जाए उसमें तंगी महसूस न करे, तीसरा यह कि उसको खूब माने, समझता है। फला व रब्बी का तो ये जी ला युमिनून मोमिन भी नहीं होंगे, तेरे रब की कसम है जब तक कि आपको हकम और जज नहीं बनाएंगे, फीमा उन मसाइल में वक़ा शजर बैन हूँ जिसमें झगड़ा हो जाता हूँ उनके दरमे में, सुम्मा ला यजिदु फी अनफुसिहिम फिर अपने दिलों में फैसले के बाद हरजन कोई तंगी भी महसूस नहीं करेंगे, कायन मिम्मा क़ज़ैत हूँ जो कुछ आपने फैसला किया, और युसल्लिमु तस्लीमा। वलो फिर यह कि बहुत से लोग जिहाद की पहले इब्तिदा जिहाद की इजाज़त नहीं थी, मक्के से हिजरत करके मदीने में आ गए, फिर जिहाद दिफाई की इजाज़त हो गई, उसके बाद जिहाद इकदामी के, वलो सबत अन्ना कतब ना आलह फ़र्ज़ कर लो, लो सबत अन्ना कतब ना आलह अगर इन पर फ़र्ज़ कर देते लिखते कि अनिकतुल अनफुसकुम कि तुम अपने आप को कतल करो, कौन अपने आप को कतल करता है, अनिकतुल अनफुसकुम का माना शहीद बन जाओ, जिहाद करके तुम शहीद हो जाओ, अभी खुरजू मिन दियारिकुम या हिजरत करो अपने घरों से निकल जाओ, ये चीज़ अगर हम फ़र्ज़ करते माँ फालू हो इसको कोई भी नहीं करता, इसलिए कि औ आ गया और औ की तरफ अल्लाह को एक ज़मीर राज होगी, माँ फालू इल्ला कलील मिनहुम इनमें से बहुत से कम लोग, कलील बदल बनेगा फालू की ज़मीर वहाँ से। वलो सबत अन्नहुम फालू बिफर्ज़ल महाल अगर ये कर लेते माँ खुदा के उस हुक्म को कि वज़ून भी जिसके साथ इनको नसीहत की जाती लकाना खैर लहुम इनके लिए अच्छा होता, वह अशद तस्बीतन और साबित कदमी का अल्लाह आपका भला करे बेहतरीन ज़रिए बन जाता। वह इदल्ला आते ना हम लदुन्ना यानि लव कतलू अगर ये अल्लाह आपको भला करिए कि जिहाद करते और हिजरत करते इज़न लव लव सबतु अला दालिक इस बार अगर ये साबित होते यानि जिहाद कर करते आते ना हम लदुन्ना अजर नज़ीमा इनको अजर अजीम देते वला हदे ना हम सिरात मुस्तकीमा सिरात मुस्तकीमा ये इज़न का कोई ला महल्ला लहा मिन लेरा एरा कुछ भी नहीं होगा। वहीदन लहाते ना हम लदुन लेकिन इज़न के बाद ये लाम आता है तो हज़रत फर्रा वगैरह दूसरे शर्त लगाते लव फ़ालू ज़ालिक लहाते ना हम लदुन मज़कूर काम अगर कर लेते लहाते ना हम लदुन्ना अजर नज़ीमा वला हदे ना हम उसी पर अतफ़ है वला हदे ना हम सिरात मुस्तकीमा। उसके बाद समझो मौलाना आम तौर पर हमारे यहाँ कायदे अत तरक्की मिनल अदना इला लाला जैद आया ईसा आया मूसा आया मोहम्मद आया मौलवी आया सोलाना उला वाला सानी वाला सालिस वाला कुर्बान जाऊँ सलीमुल्लाह भी आ गया, ये तरक्की मिनल अदना इला लाला है। लेकिन यहाँ वो नहीं है, कभी ये होता है कि अल्लाह का वाला करके आए अत तनज़ुल
من الاشرف فالاشرف الاهم فالاهم فالاهم سب سے اہم سب سے اہم. ومن یطیع اللہ جو اللہ رسول کی اطاعت کرے, جو سب سے جو اللہ رسول کی اطاعت کرے گا تو ظاہر ہے کہ فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم تو یہ لوگ کائنون مع الذین انعم اللہ علیہم یہ ان کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام کیا. وہ کون ہیں؟ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. یہ الاشرف فالاشرف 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 یہ اوپر معزز سے نیچے آئے. کس کو سمجھ میں آگے؟ اس لیے بلاغت کہتے ہیں مطابقت الکلام لمقتضی الحال, کلام مطابقت الکلام کلام کا مقتضی حال کے مطابق ہونا. حال تقاضا کرتا ہے اللہ کا بلا کرے, تاکید کا تو تاکید. حال یہ کہ یہاں چونکہ معززین کا بیان, جو جتنا بھی اطاعت کرے گا بڑے معززین کے پاس ہوں گے, سب سے بڑا معزز انبیاء, پھر صدیقین, پھر شہداء, پھر صالحین. اڑے ہو گیا؟ اللہ ہم سب کو یہ رفاقت نصیب فرمائے.